तो फ्रेंड्स प्रथम तो वेलकम आपन को आपन चैनल आरटीएक्स टिप्स इन वन जो चैनल आपन देखुं बहुत सारा हेल्पफुल रिलेटेड वीडियोस ओडिया रे केवल आपण मानक पाई। तो आरंभ करवा आज वीडियो जमी आप बुझीपे टाइटल। तो फ्रेंड्स आपन जदि आपन को स्टडी पाई बिजनेस पाई जॉब पाई गोटे पीसी पर्सनल कंप्यूटर लैपटॉप जदि आपन किणवा को चाहती माने लैपटॉप गोटे किणवा को चाहती कि गोटे कंप्यूटर तो आपको किसी इनफॉरमेशन दरकार हम कि कौन कौन कंपोनेंट रोचे कंप्यूटर भितर कौन रोचे लैपटॉप रो कौन कौन कंपोनेंट माने कौन कौन पार्ट्स रोचे जेन्युइनली। तो ये जिन आप कहीं जानवे जदि आपन पाखे किसी इनफॉरमेशन नथिबो तो भविष्य में आप व्यवहार करते निश्चिंत हैरान हो पारती। तो आज वीडियो आप बुझे थियोरेटिकल किसी गाइड फुल गाइड ओडिया रे कि कौन कौन कंपोनेंट रोचे थ्योरी हिसाब से आप बुझे कि तापर आपण पार्ट्स किणिकी निज घरे असेंबली करें निजे निजर पीसी माने निजर पर्सनल कंप्यूटर बिल्ड करें। आउ ना जदि आप यूज भी कर कंप्यूटर कि लैपटॉप ताकू रिपेयरिंग किसी खराब हेले टेक्निकली आप रिप्लेस करें पार्ट्स किणिकी निजे निज घरे ना जो रिपेयरिंग सेंटर को जाकि आप जानी जन पारे कि जिनसा है ना। तो आज ये भिडियोटी से आपको पाखे प्रॉपर इनफॉरमेशन रही कि कंप्यूटर भीतर कौन कौन रोचे कंपोनेंट आ को पार्ट्स केमती केमती कौन काम कर तेणु वीडियोस को विदाउट स्किप रे न काटिकी जदि पूरा आप देखिए ताहले आप बुझीपारे जदि कंप्यूटर विषय आप कोर्सेस कर पढ़ुं पैसा देकी क्लासेस नौ तो बोरिंग थियोरी ठू टिके डिफरेंट वीडियो आपको टिके इंटरेस्टिंग आउ टिके एनकरेज लगे कंप्यूटर को लेकिन तो आप चाहिए निज घरे निजे सब आप करें। तो आरंभ करवा। तो फ्रेंड्स ये गोटे डायग्राम आप देखते पुराना कंप्यूटर को लेकिन केमी कंप्यूटर आरंभ होता है केमी कौन इनपुट आउटपुट हुए। तो ये आप मझे देखिए सीपीयू सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट आउ तले लिखाई इनपुट डिवाइस ऊपर लिखाई आउटपुट डिवाइस तापर बाम पटे लिखाई सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस तापर डाहाण पटे लिखाई रैम रोम। तो यही जो 5टी दिन 6टी जिन रहा एगुड़ा कौन कौन एगुड़ा कौन कौन हुए। इनपुट माने आप किसी इनपुट करेंगे जदि आप कीबोर्ड रे माउस रे किसी इनपुट देवे किसी कमांड देवे से कमांड जीव सीपीयू पाखक सीपीयू जो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट जो ब्रेन जोटा रोचे कंप्यूटर रे देखि पारे सीपीयू आप डाहाण साइड रे। तो सी केमती केमती कौन काम करे रैम रैंडम एक्सेसरी मेमोरी रोम रीड ओनली मेमोरी आउ जो बाम पटे रहा जमीक आप देखिपे लिखाई सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस आउ ऊपर लिखा जाए आउटपुट डिवाइस। तो ये डायग्राम रे तो किसी देखा जाऊनी तो आपको प्रैक्टिकली फोटो देखे आपको देखेबी थियोरेटिकल माने आउ प्रैक्टिकल तो मो पाखे प्रेजेंट ना। तो आपको केवल बुझा जमी सहज हो सेमती आपको कहूँ कि सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस हूँ कि आपन फोन रे जिते एक्सटर्नल मेमोरी कार्ड आप पकाउछंती 2GB 4GB 16GB 32GB 64GB जी आपंकर डाटा रहा फोटो वीडियो किसी भी म्यूजिक आप स्टोर करने अधिका स्टोर रखापी जमी आप मेमोरी कार्ड पकाउछंती सेमती कंप्यूटर रे आपण डाटा स्टोर पर एक्सटर्नल सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस आप नहीं पारे। आ सी दुटा कैटेगोरी अच्छी गोटे हूँ HDD गोटे हूँ SSD। तो फ्रेंड्स जो कहले मुझे HDD रो फुल फॉर्म हूँ हार्ड डिस्क ड्राइव डिस्क माने सी डिस्क जो CD ड्राइव रहे सेमती पुराणा कालिया सी CD ड्राइव ता देहरे थाए आउ से बहुत सस्ता थाए। आउ SSD होची सॉलिड स्टेट ड्राइव से ड्राइव रे अल्टीमेटली चिपसेट को से गोटे मदरबोर्ड हिसाब रे बिल्ड करा जाय था आउ से बहुत सॉलिड थाए पड़िले हाथ भांगोनी जनरल जदि CD कैसेट हाथ पड़ जाए स्क्रैच हो जाए। तो सेमती जमी मेमोरी कार्ड आम धरचे पहले भी किसी हेनी सेमती SSD से गोटे स्टोरेज रोचे मेमोरी भाया आप लैपटॉप रे पकई पारे ना कंप्यूटर आप SSD को पकई पारे कि SSD बहुत पैसा कंपेरिजन टू HDD। तो बुझीपारे आप मेमोरी स्टोरेज टाइप को लेकिन आउटपुट रहा कौन कि जो मॉनिटर रहा कि स्पीकर रहा कि प्रिंटर कि किसी भी 3D प्रिंटर है आपणकर एक्सटर्नल आप व्यवहार कर इनपुट किसी देले आपण स्टोरेज रे जहाँ भी रहा सी आप जो देखिपे आरो मार्क स्टोरेज डिवाइस आउ रैम रैंडमली एक्सेस मेमोरी से आरो मार्क मझे गोटे गार अच्छी से माने मझे डाटा सिंक जीवा आसवा हुए आ रोम हूँ इनबिल्ड होता है मदरबोर्ड दिहरे केवल रीड
ओनली मेमोरी सेटा आगुरी थाए ताधे आप किसी चेंज करें आप चाहिए रैम को चेंज करेंगे आउ सेकेंडरी स्टोरेज को चेंज करेंगे आप जब 16 GB मेमोरी पकाउछन चाहिए 32 GB फोन में पकई पारे सेमती आप 500 GB हार्ड डिस्क यूज कर एसएसडी चाहिए 1 TB करेंगे जब रैम 2 GB यूज कर चाहिए 4 GB करेंगे किंतु रोम को आप चेंज करेंगे ना। तो इनपुट जहाँ देले सीपीयू पाखु जो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट आ तार बड़ रोल प्ले करते जो मदरबोर्ड टी लगी था मदरबोर्ड माने गोटे चिपसेट जो इनबिल्ड करा जाए जो बोर्ड रहा फोन जमी मदरबोर्ड रोचे गोटे प्लेट रे तादर बहुत किसी रजिस्टर ट्रांजिस्टर लगी था प्रोसेसर लगी था से रैम भी तादरे डायरेक्ट फिक्स होती था सी बड़ रोल प्ले करता है कंप्यूटर रे आ लैपटॉप रे। तो आपड़ बुझीपारे रीड राइट करने रैम आउ स्टोरेज रु जाए आपन को आउटपुट मिलता है जदि आप इनपुट दियंती किसी कमांड किसी म्यूजिक आपन को शुणिबार है तो आप म्यूजिक प्लेयर को जी तो सीपीयू रैम रन हम तापर रोम रन हम तापर स्टोरेज रु जीव कौटी म्यूजिक अच्छी तापर आपको आउटपुट देखो आप मॉनिटर रे ना आप डिस्प्ले रे आ स्पीकर रे आपको शुभ ठीक ठाक। तो आप बुझीपारे आपन को प्रैक्टिकली देखे दूसरी मदरबोर्ड रो टाइप कौन कौन अच्छी। आ गोटे कथा कि आपड़ जदि चाहते किसी शिखापी किसी कंप्यूटर विषय अधिका जानापी गोटे वेबसाइट आप विजिट करेंगे इट्स फॉर nextgeneration.com डिस्क्रिप्शन में लिंक अच्छे से जाकि आप कम्प्लीटली फ्री पढ़ी पारे शिखिपारे जानीपारे कंप्यूटर और लैपटॉप को लेकिन कोर्स भाई आप चाहिए निजे प्रैक्टिकल करेंगे। आपन को देखी दूसरे आउ कौन कौन रही सीपीयू भितर जो मॉनिटर तो गला कीबोर्ड माउस गला आउ से जो कैबिनेट भितर आउ कौन कौन जिनस अच्छी आपड़ जमी जहाँ जाना दरकार तो मुझे कही रखुच्छी। तो फ्रेंड्स जदि आम गोटे सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट रो जो कैबिनेट को खोलिया भितर आमको मिल बहुत किसी पार्ट्स कंपोनेंट जहाँ कहुए प्रथम तो मिल मदरबोर्ड यहाँ मिल एसएमपीएस पावर सप्लायर मिल प्रोसेसर यहाँ रहा HDD माने हार्ड डिस्क ड्राइव जोटा स्टोरेज आउ रहा हीट सिंक फैन हीट सिंक फैन कौटी पशु मुझे कहीदे आउ गोटे ग्राफिक कार्ड कौन रोल प्ले करता है ग्राफिक कार्ड से हिसाब से रोल प्ले करता है जदि आप किसी ग्राफिकल किसी वीडियो एडिटिंग को ऊपर करती नियोग है कि एडोब आफ्टर इफेक्ट है कि अलग किसी एक्सटर्नल आप किसी ग्राफिकली नहीं कि हाई एंड गेम जदि खेलवा चाहती तो ग्राफिक आपन को केवल ग्राफिक उपर ही काम करता है ना कि अलग किसी। तो ग्राफिक कार्ड से व्यवहार करा जाए। आ मदरबोर्ड जो कथा जदि कहुए मदरबोर्ड रो टाइप बहुत अच्छी जमीक मुझे कहली तो से वेबसाइट आप ठीक ठाक इनफॉरमेशन पाइपर मदरबोर्ड को लेकिन मदरबोर्ड या तार रोल प्ले कौन करे कि तार सॉकेट टाइप रोची 735 एमती किसी बहुत टाइप रोचे मदरबोर्ड को लेकिन मदरबोर्ड एथि तार डिफरेंट टाइप रोचे कौन कौन प्रोसेसर रो इंटेल प्रोसेसर ना एमडी रो। तो प्रोसेसर दुनिया दुईटा कंपनी प्रोसेसर कर आर्किटेक्चर भल भल प्रोसेसर इंटेल विषय आउ गोटे वीडियो करेंगे प्रोसेसर को लेकिन जब वीडियो पसंद आए आपने लाइक करके कमेंट बॉक्स में सजेस्ट करेंगे वीडियो आप पसंद आसुच्ची कि नहीं। तो प्रोसेसर डिफरेंट थाए कैटेगरी सॉकेट टाइप को लेकिन कौ सॉकेट टाइप रे कौ प्रोसेसर लगा जाए। तो आपको गोटे स्क्रीन भी देखी दूसरी जहाँ को आप वीडियो पुश करके पढ़ी पारे कौ सॉकेट टाइप रे कौ प्रोसेसर फिट हुए i5 कौन फिट हुए इंटेल i5 कौन फिट हुए i3 कौन i7 कौन i9 कौन इंटेल जो प्रोसेसर रहा सी कौन फिट हम कौ सॉकेट टाइप रे तो ता हिसाब से मदरबोर्ड सेट होता है। तो मदरबोर्ड कथा गला आउ जोटा रहा एसएमपीएस आप जहाँ भी पावर कंज्यूम करूँ आप कंप्यूटर ताकू प्रोवाइड करो जो पावर जहाँ भी रहा आप वोल्टेज जी कंज्यूम दरकार तो पावर सप्लाई से रोल प्ले करता है। एचडीडी आपको कहीदेली ग्राफिक कार्ड आपको कहीदेली पावर सप्लाई करदेली आ प्रोसेसर लगे सारापर हीट सिंक फैन लगी था कारण प्रोसेसर बहुत गरम होता है। तो आ गोटे कथा मुझे देखी दूसरी मदरबोर्ड विषय मदरबोर्ड आप स्क्रीन में देखिए आप बुझीपारे मदरबोर्ड कौटी कौटी कौन कौन आप बिल्ड करेंगे जदि मदरबोर्ड केवल अलग आप किणवे कि ग्राफिक कार्ड किणवे कि एसएमपीएस किणवे कि फैन किणवे प्रोसेसर किणवे स्टोरेज किणवे HDD हार्ड डिस्क जदि आपंकर दरकार तो अलग अलग आप किणिकी निजे आसेम्बली करेंगे किसी खराब हेल्ले निजे आणिक लगे पारे। तो ये आप देखिपे तो
एटा आर मदरबोर्ड डायग्राम प्रोसेसर सॉकेट ये रोचे आप प्रोसेसर लगे पारे तापर ये रैम इंस्टॉल कर पारे तापर ग्राफिक कार्ड पे एपटे सॉकेट अच्छे सेठी आप इंस्टॉल कर पारे तापर साटा पोर्ट अच्छी साटा पोर्ट कौन सेठू जो पोर्ट अच्छी सेठू जाकि आपको हार्ड डिस्क लगे हार्ड डिस्क कैबिनेट एसएमपीएस लगे बहुत किसी गाइड अच्छी से वेबसाइट आप पाइपर तो बुझीपारे कंप्यूटर विषय बहुत किसी इनफर्मेशन जदि भिडियो आपने किसी नुआ जिन शिखी थे नुआ किसी जानी थे आपने भिडियो को लाइक करेंगे फ्री रे आपण सांगसाथी सेयार करेंगे आप फेसबुक व्हाट्सएप यूट्यूब इंस्टाग्राम गूगल प्लस किसी भी सोशल मीडिया आप सेयार करेंगे आउ जब एम इनफर्मेशन रिलेटेड भिडियो देखा चाहते चैनल को सब्सक्राइब करके बेल को भी प्रेस करेंगे आपंकर बहुमूल्य समय बाहर कर भिडियो देखी आपको बहुत बहुत धन्यवाद आउ थे थैंक्स अ लॉट फॉर वाचिंग दिस वीडियो।